हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक बम केस। अगर आप भी यूज़ करते हो iQOO Z10 लाइट का फ़ोन तो वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और यूज़फुल होने वाली है। फाइनली इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम है या वॉल्यूम प्रॉब्लम बोलें तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है इस वीडियो में बताएंगे। सबसे पहला काम, फ़ोन के सेटिंग्स में आइए और सबसे ऊपर आप सर्च बार देख रहे हो, सबसे ऊपर देखिए सर्च सेटिंग मिलेगा आपको या सर्च बार मिलेगा, जहाँ पे क्लिक करके आप कुछ भी सर्च कर सकते हो। इसी पर आपको क्लिक करना और यहाँ पे लिखना मोनो, MONO। मोनो लिख के सर्च करेंगे। मोनो ऑडियो नाम से ऑप्शन आपके फ़ोन में ऊपर मिल जाता है, थर्ड नंबर पे मोनो ऑडियो है। मोनो ऑडियो पे क्लिक करिए और मोनो ऑडियो को आप अपने फ़ोन में ऑन करिए। इसके बाद कोई आप अपने फ़ोन में म्यूजिक चला के देख सकते हैं। जो ऑडियो बैलेंस, इसको राइट साइड करने पे या लेफ़्ट साइड करने पे या सेंटर में बीच में करने पे, कहाँ पे बेटर साउंड मिल रहा है, बढ़िया साउंड आपके फ़ोन में मिल रहा है, वहीं पे करके इसको आप छोड़ दीजिएगा। बस इतना काम आपको यहाँ पे करना है, साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। एक काम और आप कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे हल्का सा नीचे आते हैं, साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऑडियो बूस्टर नाम से आपके फ़ोन में ऑप्शन होगा। अगर ये ऑप्शन अवेलेबल है तो जब ये ऑडियो बूस्टर का ऑप्शन बंद रहता है तो आपके फ़ोन में 100% वॉल्यूम होता है, लेकिन ऑडियो बूस्टर को ऑन कर देंगे आपके फ़ोन में 150% वॉल्यूम हो जाएगा। आप अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन कर दीजिए, सारी साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।